अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप सिलाई मशीन का धागा आपको जिस तरह वीडियो में देखा जा रहा आ रहा है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सिलाई मशीन के नीचे वाली डब्बी निकालें, डब्बी में ये छोटा सा पेच लगा हुआ है, इसको थोड़ा सा आप टाइट कर दें तो इंशाअल्लाह ताला आपका जो टांका है वो ठीक हो जाएगा। अब आप दोबारा हम आपको सिलाई लगा के दिखाते हैं कि ये तो हमने सिर्फ धागा थोड़ा सा टाइट किया है, पहले धागा इसका थोड़ा लूज़ हो गया था, अब हम इसके दोबारा धागा थोड़ा टाइट किया और टाइट होने के बाद अब ये देखें फ़र्क आपके सामने है। पहले किस तरह सिलाई आ रही थी, अब दोबारा किस तरह से सिलाई आ रही। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।